तो हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं एक 35,000 का पीसी बिल्ड के बारे में, जिसमें आप इजीली मॉडर्न ट्रिपल ए टाइटल्स 1080p पे 60 fps पे प्ले कर सकते हो। तो वीडियो को अंत तक देखिए, एंड अगर वीडियो अच्छा लग जाए ना तो लाइक कर देना वीडियो को एंड सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो इस पीसी बिल्ड का जान और शान है इसका सीपीयू, यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो जो हम सीपीयू यूज़ करने जा रहे हैं वो है Ryzen 3 1200, जो कि एक क्वाड कोर चिप है। इसमें 4 कोर एंड 4 थ्रेड्स है। इसको जो बेस फ्रिक्वेंसी है वो है 3.1 गीगाहर्ट्ज़। आप इसको इजीली ओवरक्लॉक भी कर सकते हो। एंड इसका जो टीडीपी है वो है 65 वाट। तो काफ़ी अच्छा सीपीयू है एंड ये ऑलमोस्ट परफॉर्म करता है लाइक i3 6100, बट उसमें 2 कोर कम है एंड मतलब थोड़ा पुराना भी हो चुका है एंड प्राइस भी ज़्यादा है। तो हम लोग इसीलिए इस AMD के प्रोसेसर के साथ जाएंगे। तो आप बात कर लेते हैं मदरबोर्ड के बारे में। तो मदरबोर्ड हम यूज़ करेंगे MSI का A320 Pro VDS AM4 सॉकेट वाला मदरबोर्ड। ये मदरबोर्ड एकदम एंट्री लेवल मोबो है, नथिंग फैंसी, जस्ट नॉर्मल मदरबोर्ड है। इसमें आप ओवरक्लॉक नहीं कर सकते हो, बट हाँ ये आपके CPU को अच्छे से मतलब चला देगा। एंड जो VRM सेक्शन है वो भी डिसेंट है प्राइस के हिसाब से। तो हम जाएंगे इस मदरबोर्ड के साथ। तो नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं हमारे रैम यानी कि रैंडम एक्सेस मेमोरी के बारे में। तो जो हम रैम यूज़ करेंगे वो है 8 GB DDR4 कॉर्सैर वेंजेंस LPX रैम। तो ये 3000 मेगाहर्ट्ज़ वाला रैम है, क्योंकि जो AMD के प्रोसेसर्स आते हैं ना वो हायर फ्रीक्वेंसी के रैम के साथ अच्छे से परफॉर्म करते हैं। तो इसीलिए हम लोग गए 3000 मेगाहर्ट्ज़ वाला रैम स्टिक्स के साथ। ये जो रैम है वो काफ़ी एक रेप्यूटेड ब्रांड कॉर्सैर से आता है एंड 10 साल का वारंटी भी है। तो आपको कोई इशू नहीं होगा इस रैम स्टिक्स के साथ। एंड जो कॉस्ट है ना वो है 4000 रुपीज़। तो मतलब 3000 मेगाहर्ट्ज़ का एक रैम के लिए ये काफ़ी कम है। एंड इसके साथ आपको हीट सिंक भी मिल जाएगा, एक हीट सिंक। तो हम लोग जाएंगे इस रैम स्टिक्स के साथ। तो अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं हमारे हॉर्स पावर यानी कि ग्राफिक कार्ड के बारे में। तो जो ग्राफिक कार्ड है ना वो काफ़ी अच्छा है। तो जो 16 सीरीज़ आ चुका है ना उसके लिए 10 सीरीज़ का ग्राफिक कार्ड बहुत चीप हो चुका है। तो इसीलिए हम लोग यूज़ करेंगे इस पीसी बिल्ड में GTX 1060 3 GB GDDR5 वेरिएंट, जो कि काफ़ी कैपेबल है। 2019 में भी आपको इजीली गेमिंग करवा देगा ऑन 60 FPS विदाउट एनी इश्यूज़। तो हम लोग जाएंगे GTX 1060 के साथ। ये आपको इजीली अमेज़ॉन इंडिया पे 14,000 रुपीज़ में मिल जाएगा। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं स्टोरेज ऑप्शंस के बारे में। तो स्टोरेज देखिए, हमारा बिल्ड है 35,000 का, तो हम बजट में बहुत टाइट है। तो इसीलिए हम लोग यूज़ करेंगे एक 500 GB का हार्ड ड्राइव। तो 500 GB का हार्ड ड्राइव आपके लिए मेरे हिसाब से इनफ तो नहीं है, बट फिर भी आप इसमें कुछ गेम्स एंड OS स्टोर कर सकते हो। बाद में आप एक SSD पे इसको अपग्रेड कर सकते हो। तो एक 500 GB का हार्ड ड्राइव वेस्टर्न डिजिटल जैसा ब्रांड, मतलब वेस्टर्न डिजिटल या फिर सीगेट का आप खरीद लो, आपको इजीली 1400 रुपीज़ में मिल जाएगा और लोकल मार्केट में भी और भी कम पे आपको मिल सकता है। तो अब हम बात कर लेते हैं हमारे SMPS के बारे में। सॉरी भाई, जो SMPS हम यूज़ करेंगे मतलब पावर सप्लाई यूनिट, वो है सर्कल का 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफाइड 450 वाट का PSU। 450 वाट का है तो काफ़ी अच्छा है एंड मोर देन इनफ है इस पीसी बिल्ड के लिए। तो अब लास्ट में बात कर लेते हैं हमारे कैबिनेट के बारे में। तो जो मैं आपको कैबिनेट बताऊंगा ना वो मतलब एयर फ्लो के हिसाब से काफ़ी अच्छा है। 4 रिंग LED रेड कलर के फैंस के साथ आता है, तो आप इसको चेकआउट कर सकते हो। तो हर एक प्रोडक्ट का मैं आपको नीचे लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से जाके बाय कर सकते हो। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाय गाइस।